एक मेरे पास डेल का लैपटॉप है, इसमें है ना मेरे पास ये 4 GB रैम है। 4 GB रैम है। इसको है ना 8 GB कैसा करते हैं वो आपको दिखाता हूँ। इसको है ना शट डाउन करना पड़ेगा। शट डाउन करने के बाद पीछे से इसका है ना ये ढक्कन खोलना पड़ेगा। इसके बाद इसमें 2 स्क्रू है, 2 स्क्रू खोल लिया। इसके बाद यहाँ से ना ओपन करना पड़ेगा। 2 स्क्रू लग गया। मेरे पास एक स्लॉट खाली है, इस पर एक है। तो ऑलरेडी मेरे पास है ना ये 4 GB का रैम पड़ा था। इसमें ना इसके खांचे है ना सिर्फ बराबर देख के डालना पड़ता है। डालने के बाद ऐसे प्रेस कर देंगे। अभी आपको बंद कर देते हैं, तो दिखाता हूँ चालू करके 8 GB हुआ कि नहीं मेरा। देख सकते हो लैपटॉप चालू हो गया मेरा। रैम चेंज करने के बाद है ना ऐसा एरर आते हैं। तो सिर्फ आपको है ना यहाँ पर नेक्स्ट कर दो या इंटर दबा दो। मेरा लैपटॉप चालू हो गया पूरी तरीक़ा से। मैंने सिर्फ यहाँ पे है ना प्रॉपर्टी में जाके देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा है ना 8 GB का रैम हो चुका है। ऐसा आप खुद से भी कर सकते हैं।